दोस्तों, यह है बहन जी यहां किसी से फोन पर बात कर रही होती। तभी एक बच्चा वृक्ष में उसकी कमर से रस्सी बंधी होती है। नीचे आता है, बैग को बांधकर दो आदमी उसे खींच लेते हैं और फिर बहन देखती है तो बैग नहीं होता। तो बहन जी चली जाती है। फिर वहां पर एक भैया बैग लेकर आता है। फिर बच्चा रस्सी के सहारे से आता है, बैग को ले जाने की कोशिश कर रहा। तभी आदमी देख लेता है तुम हो चोर। उन दो आदमी को भी देखाकर बुला लेता है। बोलता है कि तू बच्चे से चोरी करा रंजे हो, तुम्हें दिमाग नहीं है। बहन जी आ जाती है क्या? फिर कुछ ऐसा होता है जिसे देखने से पहले शिव जी के सच्चे भक्त हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब। फिर बहे आदमी उन्हें पिलिश के पास ले जाते हैं।